आज हम बनाएंगे चिकन। तो यहाँ पर जो है मैंने ये सारा मिर्ज़ा कर लिया इसका रेडी, और अब हम इसको जो है वो स्टार्ट करेंगे। मैंने कढ़ाई को यहाँ पर रख दिया गैस पे। अब इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे पहले। तो चलो अब इसको बनाना जो है वो स्टार्ट करते हैं यहाँ से। तो मैं आपको पूरी रेसिपी यहाँ से बताऊँगा। तो ये हम डालेंगे इसमें सबसे पहले रिफाइंड ऑयल। और इसको गर्म होने के लिए हम थोड़ी देर रखेंगे। जब इसमें से थोड़ा सा धुआं आने लगेगा तब हमने जो है ये जो मैंने स्लाइस्ड अनियन जो करे हुए थे, ये चॉप किए हुए थे, ये हम इसमें डालेंगे। तो उससे पहले कुछ खड़े मसाले भी मैं डालूंगा इसमें। तो अभी आप जो है वो वीडियो को देखते रहिएगा, मैं इसको रेसिपी को कैसे बना रहा हूँ। तो हमारा ये ऑयल जो है वो गर्म हो चुका है। तो मैंने कुछ यहाँ पर ये खड़े मसाले लिए, जिसमें कि थोड़ा सा जीरा और मेथी दाना और 2 से 3 लाल साबुत मिर्च, और ये हमने इसमें डाल दिया। इसको थोड़ा सा हम पका लेंगे। थोड़ा सा ये गोल्डन ब्राउन हो जाए। उसके बाद हम इसमें डालेंगे कटा हुआ प्याज जो मैंने चॉप करके रखा हुआ है। ये फाइनली हो चुका है थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन। ज़्यादा इसको हम नहीं रखेंगे। और इसमें हम ऐड करेंगे ये प्याज को ऐसे ही चलाते हुए जो है वो गोल्डन ब्राउन करना होगा, ताकि ये प्याज अच्छे से जो है वो पक जाए। अब इसको हम गोल्डन ब्राउन होने के तब तक मैं वो टमाटर है उसके स्लाइसिस करके टमाटो प्यूरी बना लेते हैं। यहाँ तक हम इसको छोड़ देते हैं। तो हमने ये टमाटर जो है इनको 4 भाग में काटना है और इसको मिक्सी के जार में डालेंगे। हम ऐसे काट लेंगे 4 से 5 टमाटर प्यूरी के लिए। तो फाइनली हमारी टमाटो प्यूरी हो गई है तैयार। अब हम जो है इसको प्याज गोल्डन होने के बाद इसको हम डालेंगे और एक अच्छी ग्रेवी बनाएंगे हम इसकी। तो ये हो रहा है प्याज गोल्डन ब्राउन। तो हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन जो है वो प्याज हो चुका है। इसको हमने थोड़ा अच्छे से गोल्डन ब्राउन करना है, ताकि जो कच्चापन है प्याज का वो खत्म हो जाए बिल्कुल। वैसे फुल आँच में जो है फुल फ्लेम करके इसको हम टमाटर में इसको ब्राउन करेंगे। प्याज हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो ये चॉप लहसुन अदरक मैंने इसमें ऐड किया और इसको भी हम अच्छे से पका लेंगे। प्याज के साथ ही इसको भी ब्राउन कर लेंगे। जब घुमाते हुए फुल फ्लेम में इसको हमें पका लेना अच्छी तरह। तो फाइनली प्याज अब जो है वो पक चुका है अच्छे से। अब इसमें ऐड करेंगे हम टमाटो प्यूरी जो हमने बनाई हुई थी, और इसमें सारी वो ऐड कर देंगे।
टमाटो प्यूरी हमने ऐड कर दी है। इसमें हम मसाले डालेंगे सारे स्पाइसेस। तो ये ऐड कर रहा हूँ मैं सबसे पहले। इसमें नमक, ये अपने स्वाद अनुसार आप डालिएगा नमक। मैंने 3 चम्मच यहाँ पर डाला है। और ये कुछ चिली फ्लेक्स है, ये भी डाल लेते हैं थोड़ा स्पाइसी के लिए। और ये कोरिएंडर पाउडर, और ये थोड़ा सा हम इसमें टर्मरिक भी यूज़ करेंगे। अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे जो चिकन मसाला होता है, वो हम इसमें ऐड करेंगे। तो मैंने 1 पाउच पूरा चिकन मसाले का इसमें डाल दिया। और ये जो है चिकन मसाला कैच का चिकन मसाला है। तो इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे जो घर बनाया हुआ मसाला है हमारा, सारे खड़े मसालों को पीसकर एक गरम मसाला तैयार किया हमने, ये भी हमने इसमें ऐड कर दिया। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको पकाने के लिए छोड़ देते हैं थोड़ी देर तक। इसको पकने देते हैं अच्छी तरह ग्रेवी से। इसमें हम कलर के लिए जो है वो देगी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट अभी मैंने इसमें नहीं डाला है देगी मिर्च। इसको पका लेंगे तो कलर इससे भी अच्छा आ जाएगा, बट देगी मिर्च से काफ़ी अच्छा कलर आता है, तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं इसमें। इसको पकने के लिए छोड़ देते हैं। तो अब ये ग्रेवी थोड़ी सी रेडी हो चुकी है। तो ग्रेवी पक चुकी है अच्छे से। अब इसमें हम साथ बाकी ग्रेवी पकाएंगे चिकन के साथ ही। तो चिकन पीसेज मैंने इसमें ऐड कर दी है और हम पहले इसको जो है इसी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको इसी में सौटे करेंगे। तो अब हम इसको पकाने के लिए थोड़ी देर इसको कवर कर देते हैं इस ढक्कन की मदद से और इसको पकने देंगे लो फ्लेम में 10 से 15 मिनट तक। तो 15 से 20 मिनट इसको हो चुके हैं पकते हैं। अब इसको हम ढक्कन को हटाएंगे इसमें से। ये रहा चिकन। अब इसको थोड़ा सा हम घुमा देते हैं। मैंने इसको लो फ्लेम पे करा हुआ था ताकि जो उसका मैरिनेशन है और ग्रेवी है वो अंदर तक चली जाए चिकन में। ऐसे घुमा लेते एक बारी और। तो इसको हम थोड़ा ढक्कन खोल कर ही पकाएंगे। इसको फुल आंच कर लेते हैं, नीचे से फ्लेम को फुल कर लिया है और इसको अच्छे से पका लेते हैं। तब ऐड करने वाले हैं हम इसमें थोड़ा सा गर्म पानी, ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे हम क्योंकि चिकन ने ऑलरेडी पानी छोड़ा हुआ है, तो हम इसमें थोड़ा सा ही डालेंगे। और इसको कर लेते हैं थोड़ा सा अच्छे से मिक्स। अभी जो ग्रेवी है वो बहुत पतली हो रखी है, तो अभी इसको जो है वो अच्छे से पकने देंगे और ठंड होने देंगे इसको ग्रेवी को। तो हम इसको 25 से 30 मिनट जो है वो लो फ्लेम में पकाएंगे ताकि जो चिकन है वो भी अच्छे से पक जाए और ये भी जो ग्रेवी है ये थोड़ी सी थिक हो जाए। तो अब इसको थोड़ा सा पकने देते हैं। थोड़ी देर हम इसको फुल जो है फ्लेम पे ही रख लेते हैं।
चिकन जो है वो पक चुका है अच्छे से। तो इसमें ऐड करेंगे हम ये चॉप्ड कोरिएंडर, ग्रीन कोरिएंडर डालना है हमने इसमें। करते हैं क्रीम को ऐड। ये थोड़ी सी क्रीम है जो मैंने इसमें ऐड कर दी है। तो ये देखो काफ़ी अच्छा टेक्सचर आया इसका। फाइनली ये रेडी हो चुका है चिकन। तो अब इसको हम प्लेट पे डालेंगे, मीन्स की बाउल में हम इसको डालेंगे और इसकी थोड़ी सी गार्निशिंग करेंगे। और ये सारे चिकन पीसेस भी हम निकाल लेंगे।